तुम्हारे परिवार में कोई ना कोई ऐसा बंदा होगा जो सोते वक्त जनरेटर चालू कर देते हैं, मेरा मतलब खर्राटे क्यों लेते हैं, और भाई इतनी बुरी आवाज करते हैं कि साले पास वाले को नहीं सोने देते। देखो, जब हम जगे हुए होते हैं तो हवा नाक से होते हुए श्वास नली से सीधे फेफड़ों तक जाती है, और उस वक्त हमारी बॉडी का प्रत्येक मसल्स अच्छे से काम कर रहा होता है। और जैसे ही हम सोते हैं हमारी बॉडी के मसल्स भी रिलैक्स हो जाते हैं, क्योंकि हमारे शरीर को सोते वक्त कम ऑक्सीजन की जरूरत होती है। मतलब गले के मसल्स भी रिलैक्स हो जाते हैं और श्वास नली भी सिकुड़ जाती है। अब जैसे ही हवा अंदर आएगी और हवा के प्रेशर से ये गले में दिखने वाली घंटी, जिसे उगला कहते हैं, ये भी टन टन करने लग जाता है, और साथ ही रिलैक्स मसल्स भी हवा के प्रेशर से कंपन करने लगते हैं, और बस आपका जनरेटर चालू।